गाइस आपका स्वागत है हमारी नई वीडियो में। तो गाइस आज हम आपको बताने वाले हैं क्यूब के कुछ डिज़ाइन पैटर्न। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो पहला पैटर्न आपको फॉर्मूला स्क्रीन पर दिख जाएगा। तो गाइस पहला पैटर्न बनाते हैं। उसके लिए हम फॉर्मूला लगाएंगे F2 D2 F डैश L2 D2 U2 R2 B डैश U2 और F2। देख सकते हैं गाइस हमारा ये पैटर्न बन चुका है जिससे चारों तरफ TT, इसको बोलते हैं हम 4T पैटर्न। तो चलिए गाइस नया पैटर्न बनाते हैं। तो चलिए गाइस दूसरा पैटर्न बनाते हैं। दूसरा हम फॉर्मूला आपको दिख जाएगा R2 L2 F2 B2 U F2 B2 U डैश U2 F2 B2 U। तो देख सकते हो गाइस ये भी कुछ इस तरीके का डिज़ाइन बना है। तो तीसरा पैटर्न इस तरीके का है F L डैश D F डैश U डैश B U F U डैश F R डैश F2 L U डैश R डैश D2। तो गाइस देख सकते हैं क्या पैटर्न बना है, काफ़ी अच्छा पैटर्न। ये भी इसको गाइस क्या बोलते हैं, इसका नाम तो मेरे को नहीं पता, पर काफ़ी अच्छा पैटर्न है। तो गाइस ऐसे और क्यूब की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें। बाय।